ये भिडियो आम डिस्कसन करवा कि स्नोरिंग कौन। तो स्नोरिंग अच्छी आम कहते घुंगुड़ी जहाँ को बहुत लोग मारती जोर किए धीरे मारे तो कितु मारती पाखापाखि लोग। तो ये हबार मुख्य रिजन कौन ना मसल रिलैक्सेशन बा लो मसल टोन। ता माने कौन आम जो शोई पड़ती आम बॉडी रे प्रत्येक मसल रिलैक्स हो जाए। तो रिलैक्स देखिए आप जो शोई उठते आप बल पाए किसी जिन करते तो से भाई जो आप शुअती आपंकर जो टंग आ थ्रोट्र मसल रिलैक्स हो जाए। जो आम एमती ही शुअती तो टंग कौन हुए ना जेहेतु ग्राविटी अच्छी से तल को माने बसी जाए जहाँफल कि जो एयर पास करे से गोटे साउंड हुए। तो से आप शुणी कि जो आम निश्वास को नियंती साउंड हुए कि छाड़ती साउंड हुए कहीं पार्टी बाटे बाहर। तो ये ट्रिटमेंट करने आपन को गोटे मेडिसिन नवा को पड़ो जार ना हूँ मॉन्टेक आ गोटे मेडिसिन सालाइन नासाल स्प्रे। फुल वीडियो जानापी चाहूँ डिस्क्रिप्शन लिंक अच्छी आप फुल वीडियो देखिए।